क्या आपको भी सोते समय रात में छत पर धमधम की आवाज सुनाई देती है और ऐसा लगता है कि हमारे छत के ऊपर कोई व्यक्ति दौड़ रहा है? क्या ये भूत होता है? बिल्कुल नहीं। जब हम सोते हैं तो हमारे रक्षा दृश्य रूप में कोई न कोई कर रहे होते हैं। अब वो भले ही चाहे आपके इष्ट देवता हो या कुल देवता हो या ग्राम देवता हो, हमारे ऊपर कोई बुरी शक्तियाँ हावी न हो जाए, इसीलिए वो हमारे आसपास घूमते रहते हैं। इसीलिए वो कभी छत के ऊपर भी चले जाते हैं, जिससे छत पर धमधम की आवाज सुनाई देती है। जब किसी इंसान की मृत्यु होती है तो उस समय भी छत पर ये आवाज सुनाई दे सकती है। लेकिन आप भूल कर भी इस आवाज को पीछा न करें। हो सकता है कि आप जिसे भगवान मानते हो कोई बुरी शक्तियाँ भी हो, लेकिन साइंस ये कहता है कि दिन में बहुत कड़के धूप लगती है हमारे छत पर, जिसके चलते कंक्रीट और आयरन और एक्सप्लाइंड कर जाते हैं, और जब रात होती है तो फिर से वापस अपने पोजीशन में आते हैं, इसीलिए वो आवाज सुनाई देती है। तो आप क्या जानते हैं? कमेंट में जरूर बताइए और हर हर महादेव जरूर लिखिए।